टोनी एक छोटी नटखट चिड़िया थी जो हमेशा नई जगहें देखने का शौक रखती थी। एक दिन वह जंगल के अंदर गहराई तक उड़ गई। वहां उसने एक घायल गिलहरी को रोते देखा। टोनी ने तुरंत पत्तों और तिनकों से एक छोटा सा घोंसला बनाया और गिलहरी को उसमें बैठाकर उसकी मदद की। धीरे धीरे गिलहरी ठीक हो गई और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। अब टोनी जहां भी जाती गिलहरी उसके साथ होती। जंगल के जानवर उन्हें दया और दोस्ती की जोड़ी कहते थे। टोनी ने सबको सिखाया कि छोटा हो या बड़ा, मदद करने से दिल बड़ा होता है।